क्या तुम्हें पता है कुछ लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? तो देखो, जब तुम सोते हो तब दिमाग आराम करता है, लेकिन गले की मांसपेशियां ज्यादा रिलैक्स हो जाती हैं। इससे अपर एयरवे संकरी हो जाती हैं। अब जब हवा जोर से अंदर बाहर जाती है तो गले के सॉफ्ट टिश्यूज वाइब्रेट करने लगते हैं। यही वाइब्रेशन खर्राटों की आवाज बन जाती है। मोटापा, पीठ के बल सोना या नेजल ब्लॉकेज इसे और तेज कर देते हैं। इसलिए खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं होते, ये नींद की क्वालिटी का सिग्नल होते हैं।